तेरा ओए बता दो मम्मी कोई आ गया तो पूरी जा पता ही आएगा भी सोचे नहीं कभी आज मौसम को मजा है क्या मंगवा लो फिर यार रिसीव एंजॉय ओके ऊपर एक और है मेरी ना आ गई गंजा आ गया उसको हल्का सा हाँ हम एंजॉय कर रहे हैं आपने करना है तो आ जाओ सही है वो सब अच्छे हैं व्यूवर्स आप भी आ जाएं अगर कर रहे हैं तो DH फेज 2 में नहीं लगा दो बंद कर एक मिनट करो बारिश नाज़रीन सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं ठीक है बारह सर्दियों की चेक करें हाय हाय इधर अगर बेगम साथ हो ना अपना ही चाक है ओ ấy nha हाँ अंदर से माओ ना हम तेरा चाव से ओ यार यो कैसे राम की तरह है ओ है बंदा बना है